हेलो दोस्तों, आरबी कनेक्शन यूट्यूब हिंदी चैनल में स्वागत है आप सभी का। कैसे हो लोग? आशा करता हूँ बढ़िया होंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों इस ब्लूटूथ स्पीकर की। तो दोस्तों, इस स्पीकर में दोस्तों प्रॉब्लम है, इसमें साउंड नहीं आ रहा है। तो इस स्पीकर को दोस्तों हम रिपेयर करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, हम इसको ओपन करते हैं। तो पहले हम दिखा देते हैं दोस्तों इसमें। तो यहाँ पे दोस्तों एक हल्की सी लाइट जल रही है, ये देखिए ब्लू कलर की ब्लिंक कर रही है और इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो इसमें साउंड प्रॉब्लम है दोस्तों। तो हम इसको पैनल को दोस्तों ओपन करेंगे। तो इसके हम इसको खोल लेते हैं दोस्तों। और ये इसके स्क्रू खोल लिया दोस्तों। अब हम इसको इधर रख देते हैं साइड में। और अब हम पैनल को निकालते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इसको ऑन किया था, वैसे अभी चालू है। तो इसको कर देते हैं ऑफ। ठीक है, तो ये देख सकते हैं दोस्तों, रेड और ब्लैक वायर हैं ये दोस्तों। रेड वाले कनेक्टर पे ये बैटरी के हैं और ये दोस्तों वाइट और ब्लू कलर के हैं दोस्तों। ये दोस्तों हमारे स्पीकर आउटपुट के। तो इसको हम निकालते हैं और अब हम दोस्तों इसको क्या करेंगे, मल्टीमीटर लेंगे। पहले हम इसके साउंड आउटपुट पे दोस्तों इसकी हम कंटिन्यूटी मोड पे वैल्यू चेक करेंगे, कुछ ओम्स आ रही है या नहीं आ रही ओम्स में। तो दोस्तों इसको हम बैटरी को भी निकाल लेते हैं कनेक्टर को। तो इसको इधर रखते हैं और थोड़ा जूम आउट कर लेते हैं। तो अभी हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये कंटिन्यूटी मोड पे है। तो ये दोस्तों ये यहाँ पे, तो इसको हम थोड़ा जूम आउट ही कर देते हैं दोस्तों। ये देखिए R-R+ है। तो हम इसको लगाते हैं दोस्तों, इस पर टच करेंगे तो देखते हैं कुछ तो वैल्यू शो करेगा। अगर वैल्यू शो करेगा तो दोस्तों कुछ चांस हैं इसके बोर्ड में प्रॉब्लम नहीं होगी। ये देखिए दोस्तों, वैल्यू शो कर रहा है ये देखिए। तो अब क्या करेंगे दोस्तों, इसमें हम थोड़ा दूसरा सा स्पीकर कोई लगा के देख लेते हैं। तो इसको मीटर को हम रखते हैं साइड में थोड़ा, और इसमें दोस्तों ये बैटरी वाले पेड कर देते हैं ये। और अब हम ये लिया दोस्तों स्पीकर को, ठीक। और इसको हम इस पे टच करेंगे, फिर इसको हम ऑन करेंगे तो पता लग जाएगा दोस्तों कि ये सही है कैसा है। ब्लूटूथ मोड। ये देखिए दोस्तों, ब्लूटूथ ऑन बता रहा है। तो हम स्पीकर को रखते हैं साइड में। तो इसका मतलब दोस्तों हमारा स्पीकर बिल्कुल रेडी है। तो अब क्या करेंगे, हम स्पीकर को निकालेंगे। तो पैनल को हम थोड़ा इधर रख देते हैं साइड में। अब हम खोलेंगे दोस्तों इसके। ये देखिए दोस्तों, हमने इसको निकाल लिया चारों। ये देखिए, और स्पीकर को हम निकालते हैं। तो ये है दोस्तों इसमें 4 इंची का स्पीकर, ये देख सकते हैं। तो हम बॉक्स को थोड़ा अभी इधर रखते हैं और
साइड में और इसको हम रखेंगे आगे ऐसे। ठीक है दोस्तों, इसको बोर्ड को दोस्तों इसमें इधर रख देते हैं और अब हम स्पीकर के दोस्तों इस पे रखते हैं स्पीकर को, और तो इसको थोड़ी देर हम साइड हटा देते हैं। हम स्पीकर को ही पहले चेक कर लेते हैं दोस्तों। तो हम थोड़ा जूम आउट कर लेते हैं दोस्तों, जिसके ये देखिए तो मोड ये हमारा मीटर चालू है। तो हम दोस्तों इसके स्पीकर के दोनों टर्मिनल पे इस पे हम लगाएंगे, तो कोई वैल्यू शो कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो ये देखिए दोस्तों कोई वैल्यू नहीं आ रही है, ये देखिए, जबकि हम दोनों लीड को आपस में शॉर्ट कर रहे हैं तो इस पर वैल्यू आ रही है, और जो टर्मिनल पे शो कर रहे हैं इसके टर्मिनल में कोई दोस्तों वैल्यू नहीं आ रही है। तो अब हम दोस्तों इसको स्पीकर तो दोस्तों ये ख़राब है फ़िलहाल, इसका दोस्तों हम कैप हटा के देखते हैं, क्योंकि हो सकता है दोस्तों ये कुछ चांस हैं इसके सही करने के। ये देख सकते हैं ये अंदर से वायर गए हैं, ये मोटे मोटे वायर दिख रहे हैं दोस्तों दो, ये हमारे इसके यहाँ पे तो दोस्तों ये देखिए दोस्तों उखड़ गया इसका डस्ट किट कवर जो लगा होता है डस्ट के लिए। तो अब दिखाते हैं पास से इसके वायर वगैरह। तो एक के तो दोस्तों ये हैं, तो एक का ये देखिए दोस्तों ये टूटा हुआ है इसका, ये देखिए ये इसका वायर यहाँ से छूटा हुआ है। तो अब हम यहीं पे इसके हम वायर को ढूंढेंगे, ये जो मोटा वाला जहाँ पे वायर कनेक्ट है, तो इसको हम ढूंढ के तब इसकी हम वैल्यू चेक करें। तो ये देखिए दोस्तों मिल तो खैर गया है। तो अब हम इसको इसके ऊपर की दोस्तों थोड़ा वायरनेस निकालते हैं। तो इसको हम तो दोस्तों वायरनेस इसकी निकल गई है। तो अब हम इसी को इसी पे जोड़ देते हैं, इसी पे। तो दोस्तों मैंने इसके वायर को दोस्तों टूटे हुए वायर को जोड़ दिया है। तो अब हम देखते हैं इसके दोनों टर्मिनल पे वैल्यू चेक करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों 4 ओम, ये देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है, ये देखिए 4 ओम 10 वाट का है दोस्तों। तो यहाँ पे 10 वाट पूरा का पूरा ये 4 ओम शो कर रहा है, मीटर पे देख सकते हैं दोस्तों 004 4 ओम शो कर रहा है। तो इसका मतलब स्पीकर दोस्तों हमारा रेडी हो चुका है। तो दोस्तों कोई भी चीज़ हो दोस्तों आप उसको एक बार खोल के ज़रूर देखें, कि हो सकता है छोटी मोटी दिक्कत है तो अपने आप इसको अपने सही कर सकते हैं हम। अगर थोड़े मोड़े मैकेनिक हैं आप, सामान है आपके पास, तो आप सही कर सकते हैं इसको। तो इसमें ये बस थोड़ी सी दिक्कत थी दोस्तों, इसके लिए ये स्पीकर बेकार ही था। अगर दुकान शॉप पे ले जाते तो ये स्पीकर चेंज कर देता था दोस्तों। इसके 150 रुपये जो जितना चार्ज लगता है उतना ले लेते हैं। तो दोस्तों इसकी टेस्ट किट तो अब लगना पड़ेगी, क्योंकि दोस्तों इसकी ग्लू तो अभी है ना मेरे पास। तो हम इसको ऐसे पहले चेक करके देखते हैं इसको। इधर घुमा देते हैं ऐसे और बैटरी को कनेक्ट करते हैं। ये देखिए दोस्तों बैटरी कनेक्ट हो गई। अब ऑफ कर देते हैं। अब हम स्पीकर के भी कनेक्ट कर लेते हैं वायर को। तो ये देखिए दोस्तों,
अब हम इसको ऑन करते हैं। Bluetooth mode. ये देखिए दोस्तों, तो ये हमारा बिल्कुल 100% रेडी हो चुका है दोस्तों। बस थोड़ी सी दिक्कत थी इसमें, इसके कॉइल में दोस्तों, इसके ऊपर से ये टर्मिनल से जो दोस्तों कॉइल पे वायर गए हैं, तो इसका डिस्कनेक्ट हो गया था एक तरफ का, तो इसी की वजह से ये इतनी दिक्कत थी इसमें, और कोई दिक्कत ना थी दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसको इसमें बांधते हैं इसको। तो इसको हम स्पीकर लगा देते हैं। ये इसको कर देते हैं टाइट। तो दोस्तों ये बजते रहते हैं, तो इनकी जो थोड़ा जंपिंग होती है, तो इसकी वजह से दोस्तों वायर टूट जाते हैं। दोस्तों इसको हम फटाफट कर देते हैं टाइट। ये देखिए दोस्तों, ये हो गया टाइट। और स्पीकर दोस्तों हमारा हो गया रेडी। अब इसको करते हैं हम थोड़ा ऑन दोस्तों, ऊपर की ओर, ऊपर कर दिया ऑन। Bluetooth mode. तो ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसको ऑफ कर देते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट अवश्य करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।